दोस्तों कहते हैं अगर किसी इंसान को आप 7 साल तक भी खाना खिलाते हैं तो भी वो 7 दिन में ही भूल जाता है, लेकिन अगर आप किसी कुत्ते को 7 दिन तक भी खाना खिला देते हैं तो ये जीवन भर याद रखते हैं और हर पल आपकी मदद के लिए भी तैयार रहते हैं। ये घटना रशिया के साइबेरिया के एक गाँव में घटी, जब मॉर्निंग में लोगों को बर्फ में पड़ा हुआ एक कुत्ता मिला जो पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ था, जो हिल भी नहीं रहा था। तभी लोगों ने डिसाइड किया कि वे उसके पास जाकर देखेंगे कि वो जिंदा है या मर गया। जब सभी लोग उसके पास गए तो सभी के होश उड़ गए, क्योंकि कुत्ते के नीचे 2 या 2.5 साल का बच्चा था। उसकी माँ ने उसकी शैतानियों से परेशान होकर उसे घर से बाहर छोड़ दिया था। उस ठंड में किसी बड़े इंसान का भी बच पाना मुश्किल था, इसलिए वो बच्चा भी नहीं बच पाता। लेकिन ये कुत्ता फरिश्ता बनकर गया और अपने शरीर से उस बच्चे को ढक लिया और उस बच्चे की जान बचा ली। दोस्तों, इस बहादुर डॉग के लिए एक लाइक तो बनता है।